हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लाइफ विदाउट मेडिसिन। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पे आपसे बात करने आया हूं वो टॉपिक है कफ एंड कोल्ड। तो दोस्तों, अभी का जैसा कंडीशन चल रहा है, कोरोना बढ़ रही है, नए वेरिएंट आ रहे हैं, ओमिक्रॉन के भी नए वेरिएंट मिल रहे हैं और मौसम भी ठंड का है, तो कफ एंड कोल्ड बहुत ज्यादा हो रहा है। आज के इस टॉपिक पे जो मैं आपसे बात करने आया हूं कि कफ कंजेशन, गले से लेकर के चेस्ट तक में जो कफ है उसको कैसे निकाला जाए, किस तरह से बाहर किया जाए। तो जो पॉइंट्स आपसे शेयर करना चाहूंगा, इस पॉइंट्स को ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो आप हाथ देख सकते हैं, मेरा हाथ पे मैं 4 पॉइंट्स बना रहा हूं। फर्स्ट यहां पे, सेकंड यहां, थर्ड यहां, फोर्थ यहां। इस 4 पॉइंट्स को जो है आपको बोथ हैंड में बनाना है और चारों पॉइंट्स को आपको 20 से 25 बार जो है आपको प्रेस करना है। ठीक है, फर्स्ट यहां, सेकंड यहां, थर्ड यहां, फोर्थ यहां, ये 4 पॉइंट। इस वाले हिस्से पे, थंब के इस वाले हिस्से पे आपको मसाज भी करना है ऑयल से। ये नेक का पॉइंट्स है, दोनों जगह पे आपको इस तरह से प्रेस करना है। सेकंड, थ्रोट के पास में नीचे यहां पे इस जगह के पॉइंट्स को भी आपको 20 से 25 बार आपको प्रेस करना है। ठीक है, चेस्ट के पास में यहां से निपल से थोड़ा सा 4 उंगली नीचे साइड में इस जगह के पॉइंट्स को भी आपको प्रेस करना है। 20 से 25 बार आपको प्रेस करना है। ये हो गया, ये पॉइंट्स की बात हुई। अब है कि ये करने के बाद भी अगर आपका कफ बाहर नहीं आ रहा है तो क्या ऐसा ब्रोंकोडायलेटर है अपने पास में जो बहुत सस्ता है? क्योंकि कफ सिरप, आप अगर अच्छा ब्रोंकोडायलेटर कफ सिरप लेना जाएंगे तो 120-125 रुपए है। लेकिन जिनके पास में गरीब लोग हैं, जो पैसे नहीं है, फिर भी उनकी ट्रीटमेंट करना चाहते हैं, होम रेमेडी करना चाहते हैं, तो सबसे बेस्ट है कि आप गर्म पानी और नमक से गरारा जरूर करें, क्योंकि वो एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है नमक में, और गर्म पानी जो है कफ तोड़ने का काम करती है। उसके बाद एक गोल मिर्च के जो दाने होते हैं, जिसको गोलकी भी कहते हैं, ये आप 4-5 दाने जो है मुंह में रखिए। मुंह में रखने के बाद इसको चूसिए। ये जो है आपका ब्रोंकोडायलेटर का काम करता है। ये कफ नाशक है, कफ को खत्म करने की इसकी नेचर है, प्रकृति है। तो ये जो है आपका कफ को जो है वो निकालेगा, कफ तोड़ेगा। और साथ में एसिडिटी की अगर समस्या है, कॉन्स्टिपेशन की अगर समस्या है, तो ये प्रॉब्लम भी आपका सॉल्व करेगा। तो मैंने जो 2 चीज बताया, एक फर्स्ट जो एक्यूप्रेशर का पॉइंट्स बताया, 1 2 3 4, एक 4 पॉइंट्स बोथ हाथ में, आपको दोनों हाथों में करना है। सेकंड, यहां वाला हिस्सा जो है, इसको इस जगह पे भी पॉइंट्स जो है 20 से 25 बार, और एक यहां पे साइड में निपल से 4 उंगली नीचे थोड़े से साइड में, है ना। ये 4 पॉइंट्स जो मैंने आपको, 2 यहां पे और 3 4 5 6 पॉइंट्स मैंने आपको बताया, और एक जो गुलकी बताया वो आप यूज कर सकते हैं। आपका कफ का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होगा। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी पसंद आई। अगर पसंद आई तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, और अगर किसी तरह का प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप मेरे टेलीग्राम चैनल लाइफ विदाउट मेडिसिन में ज्वाइन करके आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं कि अगर किसी तरह का प्रॉब्लम है, बहुत सारे पेशेंट करते भी हैं, तो आप भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं जानकारी पसंद आए। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।